Assalamualaikum. जो शख्स लोगों से किनारा कशी अख्तियार करता है तो उससे मिल और जो शख्स लोगों से मिलने का आदि हो तो उससे किनारा कशी अख्तियार कर इंसान की तबीयत का हाल उसके छोटे छोटे कामों से मालूम होता है बड़े बड़े कामों से नहीं क्योंकि बड़े काम वो बहुत सोच विचार के बात करता है और बाजात उसके मेलान के बिल्कुल बरखिलाफ होते हैं बदतीनत वो है जो लोगों के एब जाहिर करे मगर नेकियां छुपाए तजुर्बा हमारा ऐसा दोस्त है जो हमें उस वक्त मिलता है जब हम बहुत कुछ खो चुके होते हैं जो शख्स खूबसूरत घोड़े और कीमती लिबास से फजीलत हासिल करना चाहता है वो जाहिल है क्योंकि घोड़े की फजीलत दूसरे घोड़ों पर और लिबास की फजीलत दूसरे लिबास पर होगी न कि खुद उस पर इंसान एक ऐसा परिंदा है जो बेपर होने के बावजूद परवाज़ रखता है हर रोज अपना मुंह आईने में देखा करो अगर बुरी सूरत है तो बुरा काम मत करो ताकि दो बुराइयां जमा ना हों और अगर अच्छी सूरत है तो उसको बुरा करके खराब ना करो अहल इल्म का इम्तिहान उसकी कसरत नहीं होता बल्कि देखना चाहिए कि वो फितना अंगेज बातों से कैसे बचता है सलामती इसी में है कि अपना मुंह बंद रखो जब तक मछली का मुंह बंद रहता है वो कांटे की गिरफ्त में नहीं आती सबसे बड़ी फतह अपने आप को फतह करना है तलब इलम में शर्म मुनासिब नहीं क्योंकि जहालत शर्म से बदतर है वक्त एक ऐसी जमीन है जिसमें बगैर मेहनत के कुछ पैदा नहीं होता अगर मेहनत की जाए तो जमीन फल देती है अगर बेकार छोड़ दी जाए तो इसमें खारदार जाड़ियाँ उग आती हैं